ऑल मुस्लिम को अस्सलाम वालेकुम, गैर मुस्लिम को रेस्पेक्ट करता हूँ। और ये देखें, ये प्लॉट शालामार बाग खंडेबार मार्केट में कबूतर आएंगे। दो हज़ार नहीं भाई, इसका नहीं इसका 2100 रुपया हो जाएगा अगर लेना। ये आपने लेना है फाइनल 2800 रुपया। ये 30,000 रुपये का इस बाइक को चाहिए। टोकिंग करता है जी, टोकिंग मर्जी से करता है कि मर्जी से करता है। साथ वाला 10,000 रुपये का 10,000 ये भी 35 से प्रॉपर अपना नंबर दीजिएगा। तीन ना हो 3500 रुपया पाए। हाँ यार तीन रख लो। ओ कहना रख मैं खड़िया एक फिशल का जोड़ा तो एक पीस फेस का खड़ा वो दो में लग गया जोड़ा लगा चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ हाजिर होंगे।